बसमिल्लर रहीम अपना चैनल पी के यूट्यूब चैनल पर खुश आमदीद कहते हैं सब भाइयों को उम्मीद है सब भाई खैरियत से होंगे दोस्तों आज डेट है अठाईस जून 2022 आज का आपको मिल्लत फैक्ट्री का और मिल्लत शोरूमों की सूरत हाल के बारे में बताएंगे और आपको बताएंगे कि आज मिल्लत फैक्ट्री से कितने ट्रैक्टर डिलीवर हुए और कौन कौन से शोरूमों में ट्रैक्टर भेजे गए दोस्तों मैं अभी मिल्लत फैक्ट्री के सामने खड़ा हूँ यहाँ पर आप देख सकते हैं मिल्लत ट्रैक्टर के काफ़ी ज़्यादा मॉडल जो हैं डिलीवर हुए हैं मिलक फैक्ट्री से तो अभी ये शोरूमों की तरफ रवाना किए जाएंगे आप देख सकते हैं कि तीन सौ पचासी दो सौ साठ दो सौ चालीस इसके अलावा तीन सौ पचहत्तर भी काफ़ी तादाद में ट्रैक्टर मौजूद हैं ये नई बुकिंग में ट्रैक्टर डिलीवर हुए हैं और इनके टायर आप देख सकते हैं पैंथर के टायरों में डिलीवरी हुई है मिलत फैक्ट्री की तरफ से पिछली जो पुरानी बुकिंग थी वो जनरल के टायरों के साथ दे रहे थे लेकिन जो जो ये जो नई बुकिंग है इसमें पेंथर के टायर हैं तीन के 260 के भी पेंथर के टायर हैं आज के दिन तीन सौ पचासी फोर बाई फोर और टू व्हील काफ़ी तादाद में डिलीवर हुए हैं इसके अलावा मैंने अपनी पिछली वीडियो में बताया था कि 2021 मॉडल का स्टॉक भी मौजूद है शोरूमों में मिल्लत फैक्ट्री के बिल्कुल ऑपोजिट साइड सामने की तरफ जट ब्रदर फार्म है वहाँ पर आपको तीन सौ पचासी दो सौ साठ और दो सौ चालीस का दो हज़ार इक्कीस मॉडल का स्टॉक मौजूद है अगर कोई किसान भाई दो हज़ार इक्कीस मॉडल लेना चाहता है मैं भी उनका कार्ड भी आपको शो करा देता हूँ आप उनसे रबता कर सकते हैं यह है जी उनका रबता नंबर जट ब्रादर फार्म, नजद मिल्लत फैक्ट्री आठ किलोमीटर शेखुपुरा रोड लाहौर ये आगे उनके रहा नंबर है आप फ़ोन करके भी उनसे पूछ सकते हैं और अगर आप लाहौर आना चाहें तो वहाँ आकर भी आप उनसे ट्रैक्टर खरीद सकते हैं इसके अलावा एक और अपडेट आपको देनी थी कि अलगाज़ी ट्रैक्टर वालों ने अपने तमाम डीलर्स को एक नोटिफिकेशन भेजा है जिसमें साफ साफ जाहिर है कि ये अपने ट्रैक्टर की कीमतों में रद्दबदल करने वाले हैं जुलाई से यकम जुलाई से ये अपनी कीमतों में नीचे की तरफ नहीं ऊपर की तरफ इजाफा करेंगे उन्होंने नोटिफिकेशन भेज दिया है इजाफा किस वजह से हो रहा है ये जो पार्ट्स वगैरह हैं ये जो पुर्जा जा ट्रैक्टर के उन पर जो टैक्स लगा है इसके अलावा जो बिजली वगैरह महंगी हो रही है और तेल का सुना है दोबारा फिर इजाफा होने का मकान है पचास रुपये तक तो ये सारी चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए उन्होंने अपनी कीमतों में इजाफा करना है यकम जुलाई से तो उन्होंने इजाफा कर दिया तो मिल्लत फैक्ट्री ने आटोमेटिकली इजाफा करना है क्योंकि पिछली कीमतों में भी ऐसे ही उन्होंने पहले अलगाज़ी वालों ने इजाफा किया था उसके साथ ही मिलत वालों ने भी अपना नोटिफिकेशन भेज दिया और जितना अलगाज़ी वालों ने इजाफा किया था नौ नाइन पॉइंट एट परसेंट और मिलत वालों ने भी बिल्कुल सेम ही उतना ही इजाफा किया है यानी कि ये दोनों कंपनियां एक साथ मिलकर किसानों को लूट रही हैं और किसान बेचारे क्या करें उनकी मजबूरी है इन दोनों के अलावा और कोई चार ऑप्शन भी नहीं है उनके पास इन जब भी कोई नई अपडेट्स मिलती है कीमतों के बारे में तो इंशाल्लाह आपके साथ लाजमी शेयर किया जाएगा आज की वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दें और ऐसी बहुत सी इन्फॉर्मेशन वीडियोज़ के लिए हमारे YouTube चैनल अपना चैनल पी को लाजमी सब्सक्राइब कर लें